अचानक सभी की तलवार हवा में जाने लगती है और यहाँ इकट्ठी होने लगती है। और जब ये लड़की यहाँ से जा रही होती है तो इसकी तलवार भी हवा में चली जाती है और हम देखते हैं कि ये लड़का इन सभी तलवारों को एक जगह बुला रहा होता है और फिर सभी तलवार को नीचे गिरा देता है, जिसे ये सब लोग भी देख लेते हैं और इसे धमकी देने लगते हैं। लड़का शांत खड़ा रहता है और अपनी शक्ति से सभी तलवार को तोड़ देता है और फिर सभी लोग अपनी तलवार देख हैरान होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि ये आदमी इस तलवार को निकालने के लिए अपनी शक्ति का प्रयोग करता है पर कुछ नहीं होता है। जिसके बाद ये लड़का आगे जाता है पर वो गायब हो जाता है, जिससे सभी लोग डर जाते हैं। फिर ये लोग भी कोशिश करते हैं पर आगे नहीं जा पाते हैं। अब इस तलवार को कौन निकलेगा, उसे देखने के लिए पार्ट 2 लिखें।